मूवी की स्टार्टिंग बर्ग नामक गांव से होती है, जहां ड्रैगन इंसानों पर अटैक करते हैं और यहाँ के लोग ड्रैगन से डरते नहीं बल्कि उनसे फाइट करने वाले वाइकिंग्स हैं। तभी हमें 15 साल का एक लड़का हिकअप दिखाई देता है, जो इस मूवी का हीरो है। हिकअप ड्रैगन से फाइट करना चाहता है, लेकिन उसे सब लोग मना करते हैं क्योंकि वो बाकियों की तरह पावरफुल न होने की वजह से ड्रैगन से लड़ नहीं सकता, साथ ही कोई हथियार भी नहीं उठा सकता। लेकिन यहाँ के लोगों के लिए ड्रैगन का शिकार ही सब कुछ है, इसीलिए हिकअप हार न मानते हुए ड्रैगन में से सबसे पावरफुल ड्रैगन नाइट फ्यूरी को पकड़ने का सोचता है। नाइट फ्यूरी ड्रैगन में सबसे खतरनाक ड्रैगन है, जो बिजली की रफ्तार से उड़ता है और किसी को दिखाई नहीं देता। हिकअप नाइट फ्यूरी को पकड़ने के लिए अपना बनाया हुआ हथियार लेकर जाता है और अंदाजे से ही उस पर लॉन्चर फेंकता है, जिसे नाइट फ्यूरी गिरता दिखता है। हिकअप खुश हो रहा होता है कि इतने में ही एक ड्रैगन उस पर अटैक करने लग जाता है, जिसे स्टोइक देख लेता है, जो हिकअप के पिता हैं, और हिकअप को बचाने आ जाता है, जिससे सारे ड्रैगन भाग जाते हैं और विलेज में तबाही हो जाती है। स्टोइक सबके सामने हिकअप पर गुस्सा करता है तो बाकी बच्चे उसका मजाक उड़ाते हैं। हिकअप कुछ नहीं कहता और चुपचाप स्टोइक के ऑर्डर के मुताबिक गोबर के साथ घर की तरफ चला जाता है। गोबर उसे घर छोड़कर जाता है तो हिकअप पीछे से निकलकर जंगल की तरफ भाग जाता है। वहीं दूसरी तरफ स्टोइक सबको कन्विंस कर रहा होता है कि अगर हम ड्रैगन को नहीं मारेंगे तो वो हमें मार डालेंगे, इसीलिए हमें उनका ठिकाना ढूंढकर उन्हें ही मार डालना होगा। लेकिन सभी गांव वाले मना कर देते हैं क्योंकि जो भी अभी तक वहां गया वह नहीं लौटा। स्टोइक अकेला ही जाने का डिसाइड करता है और कहता है कि जो भी यहाँ रुकेगा वो हिकअप का ख्याल रखेगा, क्योंकि हिकअप तो किसी की सुनता ही नहीं है। और सभी गांव वाले स्टोइक के साथ चलने को तैयार हो जाते हैं। स्टोइक गोबर के पास आके बैठता है और उसे बताता है कि अगले दिन से गोबर को बच्चों को ड्रैगन को मारने की ट्रेनिंग देनी होगी। गोबर स्टोइक को कहता है कि वो हिकअप को भी इस ट्रेनिंग में शामिल करना चाहता है, लेकिन स्टोइक बहुत से रीजन देता है कि हिकअप कभी भी ड्रैगन्स को नहीं मार सकता क्योंकि वो सब वाइकिंग से अलग है। गोबर उसे समझाता है कि वो हिकअप की ताकत देखने के लिए उसे एक चांस देना चाहिए और फिर ही फैसला करना चाहिए कि हिकअप ड्रैगन को मार सकता है या नहीं। तभी सीन हिकअप पर शिफ्ट होता है, जो जंगल में नाइट फ्यूरी को ढूंढने जाता है और वो उसे गिरा हुआ मिल जाता है। हिकअप उसे मारने लगता है, लेकिन वो उसे हेल्पलेस देखकर मार नहीं सकता और उसे खोल देता है। नाइट फ्यूरी उस पर अटैक करता है, लेकिन उसे नहीं मारता और वहाँ से चला जाता है। हिकअप डरकर घबरा जाता है, लेकिन वो देखता है कि नाइट फ्यूरी उड़ने की कोशिश करता है, लेकिन नाइट फ्यूरी उड़ नहीं सकता और गिर जाता है। हिकअप डर में वहाँ से घर आ जाता है, जहाँ स्टोइक उसे बताता है कि गोबर कल से ट्रेनिंग स्टार्ट करेगा और हिकअप को ड्रैगन को मारना होगा, लेकिन हिकअप मना कर देता है। लेकिन स्टोइक उसकी एक नहीं सुनता और वहाँ से ड्रैगन का ठिकाना ढूंढने चला जाता है। अगले दिन हिकअप तफ्तर रफ्तर फिशलेक सनोट आउट एस्टिन सबके साथ ट्रेनिंग के लिए पहुँच जाता है और गोबर कहता है कि तुम्हें इनसे लड़कर ही सीखना होगा और एक ड्रैगन को खोल देता है। सभी एक एक करके आउट हो जाते हैं और ड्रैगन हिकअप के पास आता है और उस पर शूट करने ही वाला होता है कि गोबर उसे बचा लेता है और हिकअप को समझाता है कि ड्रैगन हमेशा हमें मारेंगे। ये सुनकर हिकअप परेशान हो जाता है कि नाइट फ्यूरी ने उसे क्यों छोड़ दिया और उसकी तलाश में जाता है। वो उसी जगह जाता है जहाँ वो गिरा था। उसे नाइट फ्यूरी तालाब के पास दिखाई देता है, जो उड़ने की कोशिश कर रहा था। हिकअप उसकी ड्राइंग बनाता है, जिससे उसे पता चल जाता है कि नाइट फ्यूरी का पूंछ वाला पंख कट गया है। हिकअप उसे देख ही रहा होता है कि उसकी पेंसिल नीचे गिर जाती है। नाइट फ्यूरी उसकी तरफ देखता है, जिस पर हिकअप डरकर वापस आ जाता है। गोबर सबके साथ डिनर कर रहा होता है और उन्हें ड्रैगन के बारे में जानने के लिए एक बुक देता है और कहता है कि आज ड्रैगन से लड़ाई नहीं होगी और आज तुम्हें बुक ही पढ़नी होगी, जिसे सब छोड़ के चले जाते हैं। लेकिन हिकअप पूरी रात उसे पढ़ता रहता है और उसे पता चलता है कि नाइट फ्यूरी के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है। अगले दिन हिकअप गोबर से नाइट फ्यूरी के बारे में पूछता रहता है, जिसकी वजह से वो ड्रैगन से लड़ने में फोकस नहीं करा पाता। इसीलिए वो एस्टिन को भी खतरे में डाल देता है और एस्टिन उस पर गुस्सा करती है। हिकअप ट्रेनिंग से निकलकर नाइट फ्यूरी के पास फिश लेकर जाता है, लेकिन नाइट फ्यूरी चाकू की वजह से डर रहा होता है, जिससे हिकअप अपना चाकू भी दूर फेंक देता है और नाइट फ्यूरी फिश खा लेता है। हिकअप नाइट फ्यूरी का नाम टूथलेस रखता है। नाइट
नाइट फ्यूरी उसे दोस्ती के सबूत के तौर पर मछली का आधा टुकड़ा देता है जिसको हिकअप को खाना पड़ता है। फिर वो उसके साथ गेम खेलता है और उसे अपने आप को भी हाथ लगाने देता है। हिकअप वापस सबके पास डिनर करने जाता है तो गोबर उन्हें स्टोरी सुनाता है कि कैसे ड्रैगन ने उसके हाथ पांव खा लिए थे, जिसके बीच में वो जिक्र करता है कि अगर ड्रैगन की पूंछ पर मौजूद विंग्स काट दे तो ड्रैगन फ्लाई नहीं कर पाएंगे। ये सुनकर हिकअप वहाँ से चला जाता है। वो सारी रात बहुत मेहनत करके टूथलेस के लिए विंग्स बनाता है और उसे ट्राई करवाने के लिए अगली सुबह उसके पास जाता है। हिकअप उसके पास फिश की एक बाल्टी भर के ले जाता है तो टूथलेस फिश में से इल निकालने का इशारा करता है। हिकअप इल निकालकर दूर फेंक देता है। टूथलेस फिश खाने लग जाता है और हिकअप पूंछ पर बैठकर विंग लगा देता है। टूथलेस को जब यह एहसास होता है तो वो फ्लाई करने लग जाता है। हिकअप को उसका व्हील खोले रखना होता है लेकिन टूथलेस ये नहीं जानता, इसीलिए वो हिकअप को नीचे गिरा देता है लेकिन फिर खुद भी गिर जाता है। अगले दिन ट्रेनिंग में इल दिखाकर ड्रैगन को कंट्रोल करके केज में डाल देता है। सब बहुत हैरान होते हैं लेकिन हिकअप उनके क्वेश्चन से बचता भाग जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि अगले दिन में हिकअप अपने पाँव से विंग्स अटैच करके विंग्स को कंट्रोल करने की कोशिश करता रहता है। साथ ही वो टूथलेस के बिहेवियर को भी देखकर ड्रैगन के बारे में बहुत कुछ सीख जाता है और उन्हें मारने के बजाय कंट्रोल करना सीख लेता है, जैसे घास से रब करने पर उनका खुश होना, गर्दन पर रब करने से उनका सो जाना वगैरह वगैरह। और उसकी टेक्निक के पीछे का सच न जानते हुए सब उससे बहुत इम्प्रेस हो जाते हैं और वो हीरो बन जाता है। लेकिन एस्ट्रिक उस पर शक करने लग जाती है। हिकअप और टूथलेस की दोस्ती धीरे धीरे गहरी हो जाती है और वो बेस्ट फ्रेंड बन